Hello everyone, welcome back to my channel. Here I'm again with my next video for the chapter titled The Fun They Had of the book Beehive of class 9. My dear learners, I have already shared a video related to the same chapter having the summary of the chapter, so do visit the playlist and get the concept of the chapter. As you can guess from the screen, this very video is related to the questions given at the end of this very chapter. So I will be discussing all the questions and their answers. So do watch the video till end of it and feel benefited. And if you are new to the channel, then do subscribe the channel and make sure you hit the bell icon to get notification of my new videos. So without wasting any more time, let's get started. So on your screen you have the part 1, that is thinking about the text, and according to the part 1 there are 7 questions and you have to answer these questions in a few words or a couple of sentences. Okay, so let us take the questions one by one. According to the question number 1, how old are Margie and Tommy? क्वेश्चन 1 हमारा क्या कहता है कि मार्गी और टॉमी कितने साल के हैं। जब हम चैप्टर पढ़ते तो हमें पता लगता है मार्गी इज 11 एंड टॉमी इज 13 years old. A very simple question and a very easy answer just in a sentence. So this was the question number 1. Now the question number 2. And the question number 2 says, what did Margie write in her diary? मार्गी अपनी डायरी में क्या लिखती है? Okay, and the answer is Margie wrote in her diary, today 17th May 2157 Tommy found a real book. A very simple answer in just easy language. Okay, चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3 है, Had Margie ever seen a book before? क्या मार्गी ने कभी कोई बुक पहले देखी थी? तो आंसर है No, Margie had never seen a book before. Now the question number 4, and question number 4 is, what things about the book did she find strange? मार्गी को जब बुक मिलती है तो उस बुक के बारे में क्या चीज़ें बड़ी अजीब लगती हैं, विचित्र लगती हैं? तो आंसर है The book had yellow and wrinkled pages. जो बुक के पेजेस थे, जब बुक पुरानी हो जाती है, थोड़े क्रीमिश पे हो जाते हैं पेज और थोड़े येलो कलर के हो जाते हैं और रिंकल्स पड़ जाते हैं, मतलब उसके जो पेजेस होते हैं वो बिल्कुल स्ट्रेट नहीं रहते, स्मूथ नहीं रहते वैसे. ठीक है. एंड द वर्ड्स ऑफ द बुक वर स्टिल, दे डिड नॉट मूव, दे वर नॉट मूविंग एज दे यूज्ड टू मूव ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन. जैसे मार्गी जो कंप्यूटर से पढ़ती, कंप्यूटर स्क्रीन पर जैसे वर्ड्स मूव करते हैं वैसे इस बुक में वर्ड्स मूव नहीं कर रहे थे. शी फाउंड दीज थिंग्स स्ट्रेंज. मार्गी को ये सारी बातें बड़ी अजीब लगी. ओके, चलो क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट डू यू थिंक अ टेलीबुक इज? टेलीबुक नाम के वर्ड का इस चैप्टर में जिक्र होता है. तो टेलीबुक क्या है? टेलीबुक इज अ बुक विच इज डिस्प्लेड ऑन द टेलीविजन. टेलीबुक जो होती है एक वर्चुअल बुक है that can be read on a screen. ठीक है. and the text of a telebook is similar to a book. जो टेक्स्ट बुक के अंदर होता है वैसा ही टेलीबुक के अंदर टेक्स्ट होता है. ठीक है. चलिए क्वेश्चन नंबर 6. क्वेश्चन नंबर 6 है, where was Margie school? मार्गी का स्कूल कहाँ था? Did she have any classmate? क्या उसे कोई क्लासमेट था? तो आंसर है मार्गी स्कूल वॉज नियर हर ओन बेडरूम. उसके अपने ही घर में बेडरूम के साथ वाले कमरे में मार्गी का स्कूल था. और जो सेकंड क्वेश्चन था कि डिड शी हैव एनी क्लासमेट, उसका आंसर है शी डिड नॉट हैव एनी क्लासमेट. ओके, चलो अब क्वेश्चन नंबर 7 जो इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन है. और क्वेश्चन नंबर 7 कहता है, व्हाट सब्जेक्ट्स डिड मार्गी एंड टॉमी लर्न? मार्गी और टॉमी जो हैं क्या सब्जेक्ट सीखते हैं, क्या सब्जेक्ट्स तो पढ़ते हैं? तो जो हम चैप्टर पढ़ते तो हमें पता लगता है कि मार्गी लर्न जियोग्राफी एंड मैथमेटिक्स एंड टॉमी लर्न हिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स. ओके, तो दोनों कॉमन एक सब्जेक्ट पर, दैट इज मैथमेटिक्स. तो ये हो गया हमारा पार्ट 1 थिंक अबाउट इट
और अब आता है हमारा पार्ट 2। और पार्ट 2 क्या कहता है कि आंसर द फॉलोइंग विद रेफरेंस टू द स्टोरी। एक आपको लाइन स्टोरी से दे रखी है और उस पर कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। एग्जाम में आता है 5 मार्क्स का आता है क्वेश्चन, तो हमें ज़रूर करना है, ठीक है। और क्वेश्चन है जस्ट एक्सट्रैक्ट लाइन से कि आई वुडंट थ्रो इट अवे। अब हु सेज दीज वर्ड्स, हमें पहले बताना कि ये वर्ड्स किसने कहे थे। व्हाट डज इट रेफर टू, इस लाइन में इट किसको कहा गया है, एंड व्हाट इज बीइंग कंपेयर्ड विद बाय द स्पीकर, और किस चीज़ को स्पीकर के द्वारा कंपेयर किया गया। चलो अब इनके आंसर्स देखते हैं। तो ये वर्ड्स किसने कहे थे, हु सेज दीज वर्ड्स, मार्गी सेज दीज वर्ड्स, एंड इट रेफर्स टू, इट किसको रेफर किया गया है, इट रेफर्स टू दैट रियल बुक दैट टॉमी फाउंड। इट उसको रेफर किया, उस रियल बुक को जो टॉमी को मिली थी। अब तीसरा क्वेश्चन था कि व्हाट इज बीइंग कंपेयर्ड टू बाय स्पीकर, तो स्पीकर ने क्या कंपेयर किया, स्पीकर कंपेयर्स इट विद द टेली बुक, उस रियल बुक को स्पीकर टेली बुक से कंपेयर करता है। ओके, चलिए ये हो गया हमारा पार्ट सेकेंड क्वेश्चन नंबर 1। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। और क्वेश्चन नंबर 2 का पहले हम एक्सट्रैक्ट पढ़ेंगे। श्योर दे हैड अ टीचर बट इट वॉजंट अ रेगुलर टीचर, इट वॉज अ मैन। अब ये लाइन जो है स्टोरी में, हु डज दे रेफर टू, यहाँ पे दे किसके लिए यूज किया गया है, व्हाट डज रेगुलर हियर मीन्स, लाइन में रेगुलर का मतलब क्या है, एंड व्हाट इज इट कंट्रास्टेड विद, और उसको किससे कंट्रास्ट किया गया। ओके, चलो इसके भी आंसर देख लेते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 1 जो था, हु डज दे रेफर टू, दे किसको रेफर किया गया, दे रेफर टू द पीपल ऑफ द ओल्ड टाइम। पुराने समय में जो टीचर्स थे वो किसके द्वारा पढ़े जाते थे, वो हमारे टीचर्स जो है वो टीचर्स के द्वारा पढ़े थे बच्चे, तो दे यहाँ पे रेफर किया गया है द पीपल ऑफ द ओल्ड टाइम्स। ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, व्हाट डज रेगुलर मीन हेयर, हेयर रेगुलर रेफर्स टू द मैकेनिकल टीचर दे हैड, क्योंकि डेली वो टाइम पे अपना कंप्यूटर पे क्लासेस शुरू रहती तो इसलिए इसको रेगुलर कहा गया है। थर्ड क्वेश्चन है, इट इज कंट्रास्टेड, किससे कंट्रास्ट किया गया, इट इज कंट्रास्टेड विद द नॉर्मल टीचर ऑफ अर्लियर टाइम्स। इट को हमने कंट्रास्ट किया है नॉर्मल टीचर्स जो पहले जमाने में होता था, हु वॉज अ लिविंग ह्यूमन बीइंग। ओके, तो ये हो गया हमारा पार्ट 2। और इस वीडियो में आपके लिए बस मैं पार्ट 1 और पार्ट 2 ही लेके आई थी। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मैं आऊँगी इसके पार्ट 3 के साथ आपके, ठीक है। तब तक आप वीडियो देखते रहिए, लर्न करते रहिए और सेफ रहिए। ओके, गुड बाय एवरीवन।